दोस्तों OnePlus Nord CE3 लिटिल 5G हो चुका है लॉन्च। अनबॉक्सिंग के साथ साथ जानेंगे इसके फीचर्स के बारे में। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो को आगे देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना। बेहतर हैंड ग्रिप के साथ इस फोन को डिजाइन किया गया है। 2 कलर में अभी ये फोन आपको अवेलेबल मिल जाएगा मार्केट में।